ex-head of Assalamu alaikum everyone. Today we are here and conducting our new series, which named as Pandemic and Pregnancies, and we have our expert with us. I'll introduce our expert with us one by one. First, we have Professor Shabeen Naz Masood. She's HOD of Ops and Gyne Isra University, Karachi campus. Also, executive member of Diabetes in Asia Study Group, member, fellow, and examiner of College of Physician and Surgeon of Pakistan, board member of Academic Council Society of Ops and Gyne. We have another expert with us, Professor Shamsa Humayo, HOD of Gyne Department at Fatma Jinnah Medical University, Lahore, Vice President, SOGP Pakistan, Dean Surgery and Allied Director, Department of Medical Education, Fatma Jinnah Medical University, Sir Gangaram Hospital, Lahore, faculty member of College of Physician and Surgeon of Pakistan. The third expert that we have today with us, Professor Sadaqat Jabeen, ex-head of Ops and Gyne at Lady Reading Hospital, Peshawar, and also Vice President of SOGP KPE Chapter, member and faculty of Ops and Gyne College of Physician and Surgeon of Pakistan, supervisor, examiner, convener, and paper setter of FCPS, MCPS, IMM, and chief editor of Journal of Postgraduate Medical Institution, Peshawar. Assalamu alaikum, ma'am. Kaisi hain aap? Okay, ma'am. Actually, as you all know, the current situation jo hai, wo kafi myth aur isse bhari bhi hai, and we all know that we gyne ke department se, section se belong karte hain, to kafi information hai jo ke bade myths bhi create hue hue hain aur badi cheeze hain jo ke hame ek general public tak ek awareness bhi pahunchani chahiye aur unko educate bhi karna chahiye. So first of all, ma'am, I would like to thank from the bottom of my heart and on behalf of FAMIVO ki aapne itni chaos ki situation mein time nikala and jo hai wo public ke liye bhi kuch information aur of course jo aapki expert information hai usse hame zarur fayda hi hoga. So we'll start our session, and the topic of our session today is pandemic and pregnancy. So ma'am, first main Shabeen Naz Masood se hi puchna chahunga ki ma'am, what are your advice on the topic pandemic and pregnancy? सबसे पहले तो फार्मिंग का शुक्रिया और आपका शुक्रिया वहीद और हमारे तमाम पैनलिस्ट जिन्होंने हमारे साथ आज ज्वाइन किया. इस बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पे जिसपे बेताशा मिथ्स और मिस इन्फॉर्मेशन प्रिवेल कर रही हैं खवातीन में भी, उनकी फैमिलीज में भी, और इवन हमारे डॉक्टर्स की कम्युनिटी में भी. तो अभी जैसे कि हमें पता है कि इस वक्त COVID-19 की पेंडेमिक दुनिया भर में फैली हुई है, और थोड़ी फॉर्चुनेट चीज़ या खुशकिस्मती ये कहें कि इसमें जो जिंदगी से मुतालिक ख्वातीन यानी प्रेग्नेंट वीमेन जो हैं उनके नंबर्स रिलेटिवली कम आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, मगर इसका ये मतलब नहीं कि वो इन्फेक्टेड नहीं हो सकती है. वो वल्नरेबल ग्रुप तो है, क्योंकि अभी चाइना का भी अगर हम फिगर्स देखें तो उसमें बहुत कम ख्वातीन हैं जो कि प्रेगनेंसी विद कोविड के साथ रिपोर्टेड थी वहाँ पे. हमें बहुत कुछ तो नहीं पता इसके मुतालिक, मगर थोड़ा बहुत आपसे हम शेयर कर सकते हैं कि अगर एक खातून जो है वो अगर कोविड के साथ कोविड का शिकार हो गई है या उसके आसपास के लोग उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम से सफर कर रहे हैं तो हमें क्या करना चाहिए. इसमें जो सबसे अहम बात है ये समझने की है कि ये एक वायरल इन्फेक्शन है, और वायरस ये वो वायरस है जो आपकी बॉडी में जाके सेल्स के अंदर जाके और फिर मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाता है. यानी उसकी जो मिकदार होती है वो आपके सेल्स के फलियों के अंदर जाके फिर मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाती है. तो इसके लिए सबसे अहम बात क्या है जो प्रेग्नेंट वीमेन को हमारे अख्तियार करनी चाहिए कि वो अपने आप को बचा सकें और फैमिली को भी बचा सकें और अपने होने वाले बच्चे को भी बचा सकें. तो अभी सारी जो तदाबीर आप पढ़ रहे होंगे, आप मोबाइल पे भी देख रहे होंगे कि फासला रखिए, हाथ धोते रहें, नज़ला खांसी हो तो अपने आप को अलग कर लें और फैमिली मेंबर से. इसमें सबसे अहम बात जो ये आई है वो सोशल डिस्टेंसिंग की आई है, यानी कि अपने आप को लोगों से दूर रखें. तो ये सबसे अहम बात है जो कि प्रेगनेंट वुमन को समझनी चाहिए कि उसे अपने और अपने बच्चे की एहतियात के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का या अपने आप को दूसरों से फासला रखने की जो जरूरत है वो बेहद ज्यादा है. रश वाली जगहों पे जहाँ बहुत ज्यादा मजमा हो लगा हुआ वहां ना जाएं. एंटीनेटल चेकअप्स के लिए जो खवातीन हमारे पास आती हैं
उनको हम कहते हैं, उसकी भी अभी आप आपसे बात करते हैं कि जो ज्यादातर खवातीन का ये सिलसिला होता है कि जी हम प्रेगनेंसी में आपको दिखाना चाहते हैं, चेकअप कराना चाहते हैं। तो आमतौर से नॉर्मल हालात में तकरीबन 12 से 15 दफा डिपेंड करता है सिचुएशन पे, हमारे पास खवातीन आती हैं अपनी एंटीनेटल चेकअप्स के लिए। अगर क्योंकि ये डिफरेंट सिचुएशन है तो हम एडवाइज नहीं करते कि वो बहुत ज्यादा आके हमें विजिट करें, ठीक है ना। अगर हम प्रेगनेंसी को डिवाइड करें, पूरे प्रेगनेंसी को देखें तो 40 हफ्ते की प्रेगनेंसी है। अब इस 40 हफ्ते को अगर हम डिवाइड करें 20 हफ्ते शुरू के और 20 हफ्ते आखिरी के, तो शुरू के दिनों में अगर एक आध विजिट हो जाए जिसमें अल्ट्रासाउंड हो जाए, खून टेस्ट हो जाए, उसके बाद अगर सब कुछ ठीक जा रहा है तो कोशिश करें कि 20 हफ्ते तक अस्पताल ना आए। आप टेली मेडिसिन के जरिए, ईमेल के जरिए, फोन के जरिए अपने डॉक्टर से रब्ता करें या अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड के जरिए रब्ता करें अगर जरूरत है। और 20 हफ्ते के बाद फिर एक दो दफा जरूरत पड़ती है, जैसे 28 हफ्ते के बाद खासी ज्यादा जरूरत पड़ती है, यानी 7वें महीने के बाद, तो फिर आप अस्पताल आए। अस्पताल आए तो मजमे के साथ लेके ना आए, बच्चों के साथ लेके ना आए, और कोशिश करें कि अपने आप को प्रोटेक्ट करके आए, यानी कि मास्क जरूर लगाएं, कि आप जरूर अगर दुपट्टा सर पे ओढ़ा हुआ भी है तो जो मजमे की जगह जा रहे हैं, जैसे अस्पताल है या हाई रिस्क जगह है अस्पताल, तो अस्पताल में कैप या मास्क जरूर पहन के आए, और बच्चों के साथ ही मजमे के साथ ना आए, और एक दूसरी खवातीन के साथ दो दो कुर्सियां छोड़ के बैठे अगर ये पॉसिबल हो। थैंक यू सो मच मैम। मैम नेक्स्ट क्वेश्चन मैम मैं प्रोफेसर सदाकत जमीन से पूछना चाहूंगा। मैम कहा जाता है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जो है वो इम्यूनिटी वैसे ही कॉम्प्रोमाइज हुई भी होती है थोड़ी सी, और प्रेग्नेंट वुमेन को वैसे ही जो है वो एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन की भी जरूरत होती है। तो मैम आप क्या एडवाइस करना चाहेंगी कि क्या ऐसी डाइट्स या क्या ऐसे सप्लीमेंट्स का जो है वो उनको ज्यादा इस्तेमाल करना चाहिए कि एक सेफ साइड पर न्यूट्रिशन भी प्रॉपर मिलती रहे, इम्यूनिटी भी बेहतर रहे, वैसे ही क्योंकि इन्फेक्शन से भी जो है वो ज्यादा सस्पिशियस होती है प्रेग्नेंट वुमेन। तो मैम इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आप लोग फार्मियों का, आप लोगों का शुक्रिया कि इस टाइम इस पेंडेमिक को इतना, क्योंकि हर तरफ शोर शराबा लग उला, ये बहुत इम्पोर्टेंट इशू है, क्योंकि हर बंदा बल्कि पूरी दुनिया का हर बंदा एक्सपोज हुआ है। अब खुशकिस्मती या बदकिस्मती से जो कुछ जो बच जाता है या जो इफेक्ट हो जाता है उसके लिए प्रॉब्लम्स होते हैं। प्रेगनेंसी जो है वो हमें पता है कि प्रेगनेंट वुमेन होती है उनका बहुत ज्यादा अस्पतालों पे इफेक्ट होता है, बर्डन है, फिर उनकी अपनी हेल्थ है, उसमें एक इश्यू नहीं होता, उसमें चार पांच इश्यू, क्योंकि अगर हम इंडिविजुअल एक बंदा खुदा ना खासा इफेक्ट होता है तो वो खुद अपना इंडिविजुअल होता है या फैमिली को अफेक्ट करेगा। लेकिन एक प्रेगनेंट वुमेन जो होती है उसका हमें एंटीनेटल केयर करना होता है, इंट्रापार्टम केयर करना होता है, हमें पोस्टनेटल केयर करना होता है, फिर न्यू बॉर्न की केयर करनी होती है, फिर उसका साइकोलॉजिकल मेंटल हेल्थ को भी देखना होता है। अब हमारे यहाँ बदकिस्मती है या जो भी रिसोर्सेज शॉर्टेज हैं, जो भी कुछ है, हमारा सिस्टम एक यूनिफॉर्म नहीं है। हर पूरे मुल्क में आप देखें तो कोई यूनिफॉर्म गाइडलाइंस नहीं है जो कि हर तरफ इम्प्लीमेंट हो जाए। हर अस्पताल की, हर सूबे की अपनी अपनी गाइडलाइंस है, अपनी अपनी एसओपीज है। तो इस हालात में बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि भाई क्या किया जाए, किसको अडॉप्ट किया जाए, किसको ना किया जाए। तो आम इंसान के लिए जो सिंपल चीजें होती हैं वो तो कॉमन है, वो तो सबको पता है कि ये होनी है। अब प्रेग्नेंट पेशेंट आप कहते हैं कि वल्नरेबल है, अब उसमें इन्होंने WHO ने भी इसको वल्नरेबल ग्रुप में रखा है, लेकिन ऐसे नहीं है कि हम कहें कि ये ज्यादा प्रोन टू डेवलप इन्फेक्शन है, मतलब ये नहीं है कि उसको इन्फेक्शन होने के चांसेस ज्यादा है। उनके चांसेस जो प्रेग्नेंट वुमेन के वो उतने ही है जितने जनरल पॉपुलेशन के है। तो ये अभी इसलिए कि हमारे पास ज्यादा डाटा नहीं आया, एविडेंस अभी जा रहा है, इन्फॉर्मेशन आ रही है, पाइल अप हो रही है, अब वो कंक्लूजन जब आएंगे वो काफी टाइम लेगा। लेकिन डे टू डे लाइफ में जो हमें डे टू डे मैटर में या डे टू डे इन्फॉर्मेशन जो हमें आ रही है उससे ही ये सारे गाइडलाइंस बन रही है, उससे ही सारी इन्फॉर्मेशन डिस्पर्स हो रही है। तो वल्नरेबल इस सेंस में है कि प्रेगनेंसी में इम्यूनिटी डिक्रीज हो जाती है। ठीक है, हमने देखा है कि बाज इन्फेक्शन जैसे इन्फ्लुएंजा है या बाकी रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है ज्यादा इफेक्ट करते हैं प्रेगनेंट हेल्दी प्रेगनेंट पेशेंट तो नहीं कहते, औरत कहते हैं, लेडी कहते हैं, तो उसको ज्यादा इफेक्ट करते हैं एज कम्पेयर टू अदर नॉर्मल पॉपुलेशन के। इसलिए कि इसमें कुछ ड्यूरिंग प्रेगनेंसी बॉडी में चेंजेस आते हैं जैसे इम्यूनिटी, तो ऐसा
ये जो ऐसे ही उसके चांसेस होने के इन्फेक्शन है जैसे आम पब्लिक के हैं, लेकिन अगर इन्फेक्शन हो जाए तो चांसेस जो होते हैं कि वो ज्यादा सीवियर फॉर्म में होता है। तो इसलिए ऐसी औरतों को जो कि हमला है उनको ज्यादा एहतियात की जरूरत होती है, क्योंकि उसने अपने को भी बचाना है, उसने अपने होने वाले बच्चे को भी बचाना है, उसने अपने लोगों को भी बचाना है जो उसके, क्योंकि प्रेगनेंट पेशेंट की केयर डॉक्टर ने भी करनी है, उसके घर वालों ने भी करनी है। तो ये सारे लोग बहुत ज्यादा एक वास्ट सर्कल हो जाता है जिसको भी हो जाता है। तो इसे ऐसे हालात में फिर उनको खास एहतियात की जरूरत होती है। जहां तक डाइट का सवाल आपने पूछा है, तो डाइट जो है वो नॉर्मल डाइट जैसे बैलेंस डाइट आम खातिन को हम एडवाइस करते हैं उनके लिए भी हुई है। अब इसमें एक्स्ट्रा एस सच कोई नहीं है, लेकिन पास चीजें जो एडवोकेट करें जो कि इम्यूनिटी को इंक्रीज करती है, वो आप अगर औरतें जो है ज्यादा मिकदार में लें, जैसे पानी ज्यादा मिकदार में पीना जरूरी है, जो घर में जैसे ग्रीन टी है वो इसका इस्तेमाल इम्यूनिटी को इंक्रीज करता है, जैसे दही का इस्तेमाल ज्यादा इंक्रीज करता है। फिर ऐसी डाइट्स हैं, विटामिन सी बहुत जरूरी है, वो भी इम्यूनिटी को, विटामिन सी के लिए जो रूटीन में सब्जियां हैं या जूसेस वगैरह, नेचुरल जूसेस, टिन वाले जूसेस बिल्कुल भी, वो तो मुजरे सेहत है। नेचुरल जूसेस हैं, ऑरेंज जूसेस हैं, तरबूज का जूस है, गाजरों का जूस है, वो सिंपल भी है, सस्ता भी है और आपकी इम्यूनिटी को भी इंक्रीज करता है। फिर कुछ फूड्स सप्लीमेंट्स हैं, जैसे बहुत ज्यादा लिखा जा रहा है आजकल जिंक पे, विटामिन डी पे इनका रोल, इनपे अब हमने भी पढ़ना शुरू किया तो हम हैरान रह गए हैं कि इन चीजों का इम्यूनिटी को इन्हांस करने में कितना रोल है। बाकी जो स्टडीज आएंगी वहां पर जहाँ होगी आखिर में जो पता चलेगा, लेकिन एट द मोमेंट जो उनका इफेक्ट है वो पता चलता है कि अगर आप विटामिन डी इंक्लूड करें और जिंक अपनी डाइट में इंक्लूड करें तो उससे इम्यूनिटी एनहांस होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। जी बिल्कुल मैम, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। मैं भी अभी मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन भी यही था कि विटामिन डी थ्री का रोल जो है वो मैंने भी काफी जो है वो आजकल सुना है कि इम्यूनिटी बूस्ट करने में विटामिन डी थ्री का रोल काफी है। तो मैम प्रोफेसर शमशा मायो मैम, आप इसके बारे में क्या कहती हैं कि विटामिन डी थ्री का रोल एज सच, क्योंकि इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट विटामिन, तो क्या इसका वाकई ही इम्यूनिटी में कोई रोल है बूस्ट करने में? क्योंकि हम काफी देख रहे हैं कि मैं एक जगह पढ़ भी रहा था कि इट सेज के 42% जो है वो अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन को रिड्यूस करने में हेल्प करता है विटामिन डी। मैम इसके बारे में आप क्या एडवाइस करेंगी? देखिए विटामिन डी वैसे अगर आप अपने टेस्ट कराएं एशियंस में तो बाय ऑल स्टडीज वी आर डेफिशिएंट। तो इन दिस कोविड पेंडेमिक व्हेन एवरीवन इज टॉकिंग अबाउट इम्यूनिटी, अबाउट लो रेजिस्टेंस, तो मेरा ख्याल ये कि विटामिन डी का रेगुलर इनटेक शुड ऑलवेज बी स्ट्रेस्ड। वैसे तो रूटीन में भी स्ट्रेस करना चाहिए, लेकिन इस सिचुएशन में तो बहुत ज्यादा जरूरत है कि हम अपने प्रेग्नेंट जो पेशेंट्स हैं या प्रेग्नेंट फीमेल्स हैं उनको स्ट्रेस करें, क्या विटामिन डी जरूर लें। ओके थैंक यू सो मच। अब मैम मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि सिंस हम इतनी रिसर्च कर रहे हैं और इतनी सारी नई नई चीजें भी निकल कर आ रही हैं, तो मैम इज देयर एनी रिलेशन ऑफ कैल्शियम विद इम्यूनिटी बूस्टिंग, या बोन स्ट्रॉन्ग, बोन हेल्थ का कोई रिलेशन है इम्यूनिटी से हमारे यहाँ पे? देखिए हर चीज आप इम्यूनिटी के साथ मिक्सअप ना करें। जैसे अभी डॉक्टर साकत ने कहा अच्छी डाइट आपने अपने पेशेंट्स को रूटीन में भी कहनी है, विटामिन सी आपने कहना है, जिंक कहना है, सब्जियां कहनी है, फल कहनी है, कैल्शियम जैसे वी ऑल नो फ्रॉम आवर बैकग्राउंड नॉलेज और हमें वैसे ही पता है कि कैल्शियम, मोर कैल्शियम इज नीडेड फॉर प्रॉपर फीटल डेवलपमेंट एज वेल एज फॉर द बोन हेल्थ ऑफ फीमेल्स। कैल्शियम का इम्यूनिटी में तो शायद रोल हो ना या ना हो, लेकिन वेमेन की वेल बींग के लिए, फीटल प्रॉपर ग्रोथ के लिए इट हैज वेरी वेरी वाइटल एंड एसेंशियल रोल। ओके मैम थैंक यू सो मच। मैम सबीनाज मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि जब एक प्रेग्नेंट लेडी व्हेन शी इज रेडी फॉर डिलीवरी, तो व्हाट काइंड ऑफ प्रिकॉशंस या मेजर्स आप सजेस्ट करेंगी कि दे शुड टेक बिफोर गोइंग टू द हॉस्पिटल? ये एक बहुत अहम सवाल है कि औरत को क्या करना चाहिए कि अगर उसे अस्पताल जाने की नौबत आए और डिलीवरी का वक्त हो, ठीक है ना। देखिए अगर दो तरह की खवातीन हो सकती है ना कि जो बिल्कुल एसिम्टोमेटिक है, उन्हें कोई मसला नहीं है, और एक वो खवातीन है जिनको कि कोई नजला खांसी बुखार कोई इस चीज से गुजरा रहे। तो हम पहले उस औरत की बात करें कि जो प्रेग्नेंट है और कोई एसिम्टोमेटिक है, यानी इससे कोई अलामत नहीं है। तो ऐसी सूरत में चूंकि अब ये इन्फेक्शन तो माहौल में फैला पड़ा हुआ है,
इसमें एसिम्प्टोमेटिक कैरियर्स भी ज्यादा हैं, यानी जिनको कोई अलामत नहीं है आसपास के लोगों को और वो वायरस को कैरी कर रहे हैं, ठीक है, तो ये सारे रिस्क तो उसके पास है। तो ऐसी सूरत में अगर वो अस्पताल जाती है तो ये जरूरी है कि वो अपना, जैसे मैंने शुरू में बताया कि मास्क और कैप, ये दो चीजें वो पहन के जरूर जाए। जनरल हाइजीन का वैसे भी ख्याल रखना चाहिए और इस पर्टिकुलर सिचुएशन में ज्यादा, कि इधर उधर सर्फेसिस को हाथ ना लगाएं, नॉब्स हैं, अस्पताल के हैंडल्स हैं, रिसेप्शन का एरिया है और लेबर रूम में भी, इधर उधर चीजों को कोशिश करें कि हाथ ना लगाएं और हाथ को वॉश करते रहें, यानी ये बहुत जरूरी है। अच्छा, दूसरा ये बहुत आमतौर से ख्याल है कि जी अगर नज़ला खांसी बुखार है या कोविड का कोई अर्ली सिम्टम्स है या शक है तो क्या सिजेरियन हो जाना चाहिए, नॉर्मल डिलीवरी होनी चाहिए? तो यानी इस मामले में अगर कोई ऑब्स्टेट्रिक वजह है, कोई मेडिकल रीजन है तो सीजन हो जाए वो अलग बात है, मगर इस वाले पर्टिकुलर सिचुएशन में सीजन होने की कोई खास यानी खास इंडिकेशन नहीं है, कोई खास जरूरत नहीं कि उसका सीजन ही हो जाए, ठीक है ना। तो नॉर्मल डिलीवरी या उसके लिए तो कोई अलग से बात नहीं है, यानी कि वो नॉर्मल डिलीवरी पे जा सकती है अगर कोई ऑब्स्टेट्रिक वजह नहीं है, कोई मेडिकल रीजन नहीं कि वो सीजेरियन पे चली जाए। अच्छा, इसमें चूंकि जैसे अभी डॉक्टर साहब ने बताया, डॉक्टर सदाकत ने भी और हमारी दूसरी पैनलिस्ट डॉक्टर शमसा ने भी, कि इम्यूनिटी का जो कहानी है कि इम्यूनिटी लो हो जाती है प्रेगनेंसी में, ये बात सही है कि इम्यूनिटी लो हो जाती है, मगर और इसको वल्नरेबल ग्रुप कहा गया है, मगर एज ए मैटर ऑफ कॉशन कहा गया है कि भाई यानी एक एहतियाती सूरत से इसको वल्नरेबल ग्रुप में रखा गया है, क्योंकि माँ और बच्चे का दोनों का ताल्लुक है। अब जो पेशेंट डिलीवरी के लिए जाती है उसको दो तीन चीजों का डर होता है ना, कि उसके बच्चे को तो नहीं लग चुका होगा, जो भी बच्चा पैदा नहीं हुआ या पैदा होने के बाद तो उसे नहीं लग जाएगा। तो ये वो औरतें हैं जो थोड़ी सिम्टम्स लिए हुए हैं, सपोज नज़ला खांसी, गले में दर्द, तो ऐसे सिम्टम्स लिए हुए, तो ये डर होता है कि कहीं वो कोविड पॉजिटिव तो नहीं, कहीं बच्चे को तो नहीं लग जाएगा। तो अभी तक जो रिपोर्ट्स आई हैं उसमें ये है कि माँ से बच्चे को डायरेक्ट नहीं लगा है कोविड इन्फेक्शन, यानी कि जब अभी बच्चा पैदा नहीं हुआ है तो माँ से, यानी इंट्रा यूट्राइन लाइफ में, यानी जब बच्चा अभी अंदर है नहीं पैदा हुआ है, तो माँ से बच्चे को ट्रांसमिट होना ये ज्यादातर रिपोर्ट नहीं किया गया है, और इसको वर्टिकल ट्रांसमिशन कहते हैं, वर्टिकल ट्रांसमिशन रिपोर्ट नहीं हुई है। हाँ, अगर माँ को कोई सिम्टम्स है और फिर बच्चा पैदा हो जाए, या हेल्थ प्रोवाइडर्स में से किसी को सिम्टम्स है या वो कैरियर है, तो ये बच्चे को रिस्क है कि वो बच्चा कहीं इन्फेक्शन कैच न कर ले। अब पहली बात ये है कि अगर माँ को सपोज कोई ऐसे इन्फेक्शन है या कैरियर स्टेज में है, कोई समझती कि शायद से होना इन्फेक्शन, तो ऐसी सूरत में बच्चे को हैंडल, अब ये दो बातें थी कि क्या वो बच्चे को खुद हैंडल करे या बच्चे को माँ से अलहदा कर दिया जाए। तो बहुत सारे जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उन्होंने तो कहा कि बच्चे को अलहदा कर दिया जाए माँ से। हम समझते हैं कि हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि माँ और बच्चे को अलहदा कर दिया जाए, यानी बच्चे का अगर माँ का दूध ना पिलाए, बच्चे को ऊपर का दूध पिलाए, तो ज्यादा रिस्क है कि बच्चे का, बच्चे के यानी पैदाइशी तौर से डायरिया होना, उसके सेहत के खराब होने के ज्यादा इम्कान आते हैं। तो अर्ज ये है कि माँ बच्चे को अपना ही दूध पिलाए, उसको हैंडल करने से पहले जो जनरल एहतियात है कि हाथ अच्छी तरह से धोएं, हाथ अच्छे तरह से धोने के बाद यानी 20 सेकंड तक हाथ धोने के बाद अच्छी तरह से हाथ को ड्राई कर लें, बेहतर है कि वैसे ही ड्राई होने दें या टिश्यू इस्तेमाल कर लें, अगर आप सोर्स के लिए बहुत श्योर है कि टिश्यू साफ सुथरी जगह से आपने निकाला हो, ठीक है ना। और दूसरी बात यह है कि बहुत सारे लोग जैसे बच्चे के पास आते हैं उसको फर्क पाते नहीं, ये वो तो ये ना हो, और जहाँ तक ब्रेस्ट फीडिंग का ताल्लुक है तो वो ब्रेस्ट फीड कर सकती है माँ, और जरूर करे। उसके लिए ये जरूरी है कि हाथ अच्छी तरह से धोएं, बेबी को हैंडल होने से पहले मास्क लगाए, कैप लगाए माँ, और बच्चे को फिर फीड करा सकती है। हाँ, अगर उसको खांसी नजला है तो फिर डबल उसको मास्क लगाना पड़ेगा उसके लिए, और दूसरे लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग रखें, खानदान के और अफराद से अपने आप का फासला रखें, ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि कहीं ऐसा ना हो कि खानदान में कोई एसिम्प्टोमेटिक कैरियर हो जिससे वो औरत को लगे और फिर वो बच्चे को लगे। तो इन शॉर्ट मैसेज ये है कि माँ बच्चा बिल्कुल सेफ है जब तक के पैदा हुआ है, पैदा होने
होने के बाद अभी तक रिपोर्टेड नहीं है, एक आध रिपोर्ट आई है रोमानिया से कि 10 बच्चे इन्फेक्टेड हो गए, गालिबन वो इसलिए हो गए कि जो लेबर रोड के अमला था उसमें से कोई कैरियर था उसकी वजह से गालिबन इन्फेक्टेड हो गए, मगर माँ से कोई बच्चा इन्फेक्टेड हो गया इसलिए अभी तक जो आज की डेट तक कोई ऐसी रिपोर्ट मेरी नजर से गुजरी नहीं है। ठीक है, तो माँ बच्चे को हैंडल कर सकती है, एक ही कमरे में माँ और बच्चा रह सकता है अगर वो सिम्टोमेटिक है माँ, या इवन अगर कोविड पॉजिटिव है तो भी बच्चे के साथ माँ रह सकती है इन तमाम एहतियात के साथ जो मैंने अभी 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 बताई। ठीक है ना, और कम से कम 14 दिन तक माँ और बच्चे को फिर एक कमरे में रखा जाए और बाकी लोगों को अलहदा कर दिया जाए अगर वो कोविड पॉजिटिव है माँ, या अगर उसके कोई अलामत है जैसे नजला, खांसी, सोर थ्रोट, जैसे शुरू में कहते हैं कि खाना ना अच्छा लगना, लॉस ऑफ सेंसेशन ऑफ स्मेल, यानी खुशबू का ना आना, खुशबू का ना आना, ये कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं, तो माँ को बेहतर है कि 14 दिन के लिए अलहदा कर दिया जाए अलहदा कमरे में, मगर बच्चे को अलहदा ना दिया जाए। ओके, थैंक यू सो मच मैम। मेरा बिल्कुल अगला क्वेश्चन ही यही था कि लैक्टेशन मदर्स के लिए आपकी क्या एडवाइस है, एंड यू एक्चुअली क्लियर्ड द क्वेश्चन एज वेल। मैम सिद्धार्थ जमीन, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि जो अगर जो ये कोरोना वायरस की जो एक पूरे मिथ्स वगैरह फैले हुए, तो डू यू थिंक कि अगर किसी प्रेग्नेंट वुमेन को कोरोना वायरस पॉजिटिव हो जाए, अल्लाह ना करे, do you think that there will be a chance of some adverse effect after the pregnancy? आपका मतलब है बेबी के ऊपर इफेक्ट की बात कर रहे हैं? जी, बेबी के ऊपर या कुछ प्रेगनेंसी से रिलेटेड। प्रेग्नेंट पेशेंट अगर खुदा ना खास्ता इफेक्ट हो जाती है, तो मैंने आपको बताया भी पहले कि वो सिर्फ अपने को नहीं, बच्चे के भी चांसेस होते हैं, इर्द गिर्द के लोगों के भी चांसेस होते हैं, और साथ में जो आपके हेल्थ प्रोवाइडर्स हैं उनके ज्यादा चांसेस होते हैं इन्फेक्शन होने के। तो ऐसे पेशेंट को, तो ऐसी औरत को तो बहुत ज्यादा एहतियात करनी चाहिए जो कि हमला हो और उसको कोविड 19 भी हो चुका हो। तो उसके लिए खास गाइडलाइंस, प्रिकॉशंस हैं जो कि हर इंस्टीट्यूशन ने अपनी अपनी SOPs बनाई हुई हैं, क्योंकि ऐसे पेशेंट को एडवाइस किया जाता है कि वो एक्स्ट्रा प्रिकॉशंस ले, जैसे कि वो अगर इन्फेक्शन हुआ है और अगर लेबर में नहीं है या कोई उसको प्रॉब्लम नहीं है तो वो घर पे ही रहे, मतलब उसको हॉस्पिटल में आने की तब तक जरूरत नहीं है जब तक कि वो अपने हेल्पलाइन को इन्फॉर्म ना करे या अपने जो उसकी मेडिकल टीम है या जो उसको लुक आफ्टर करने वाला डॉक्टर है उससे एडवाइस ना ले ले। ऐसे पेशेंट के लिए कहा गया है कि जो SOPs बनी हुई है वो ये है कि घर पे ठहरे और अपने हेल्थ प्रोवाइडर को इन्फॉर्म कर दे। अब अगर कोई एक्यूट मसला नहीं है, क्योंकि हम अक्सर देखते हैं कि प्रेग्नेंट लेडीज जो होती हैं उनमें 4 किस्म के पेशेंट्स होते हैं अभी होंगे अगर सिनेरियो को लिया जाए। एक तो वो पेशेंट है जो बिल्कुल लो रिस्क है जिनमें कोई भी मॉर्बिडिटी नहीं है, सिर्फ नॉर्मल प्रेगनेंसी है। एक वो ग्रुप है जो कि हम हाई रिस्क कहते हैं, जो कि ज्यादा जो जिसमें कोई प्रॉब्लम होता है, और आजकल खासकर पेशेंट जिनमें हार्ट डिजीज का प्रॉब्लम है वो ज्यादा वल्नरेबल सपोज किया जाता है। फिर ब्लड प्रेशर, हाई ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज है, ये सारे एडिशनल रिस्क फैक्टर हैं जिसको और हाई रिस्क बना देते हैं। फिर एक ग्रुप वो है जो कि सस्पेक्टेड है लेकिन उसको हुआ नहीं है, और एक ग्रुप वो होता है जिसको हो जाता है जिनमें साइन सिम्टम्स। तो इनमें ज्यादातर को ये कहा हुआ है, मतलब जो सस्पेक्टेड भी है या जो सिम्टम्स भी अपेयर हुए हैं तो घर पे रह रहे और अपने हेल्थ प्रोवाइडर को इन्फॉर्म करें। अगर एक्यूट है, सच कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको कोई इमरजेंसी नहीं है, ऑब्स्टेट्रिक इमरजेंसी नहीं है, कोई मेडिकल ऐसे एक्यूट इमरजेंसी नहीं कि फौरी उसको इलाज किया जाए, तो घर पे ठहरे। खासकर जो सिम्टम्स अपेयर हो जाए तो एटलीस्ट 7 days तो उन्होंने कहा कि घर पे आइसोलेशन में रहना है, उसके बाद फिर आपको अपना हेल्थ प्रोवाइडर बताएगा कि आपने क्या करना है। ऐसे पेशेंट को ये नहीं कि जल्दी में अस्पताल पहुंच जाए और सारे जो रास्ते में भी हैं, जो वहां पर स्टाफ भी है, उसको इन्फेक्ट करता हुआ जाए। और फिर टेस्ट भी जरूरी नहीं है, टेस्ट के लिए भी जो रिकमेंडेशन है वो ये है कि अगर के कोई लेडी है जिसको सिम्टम्स हैं और वो घर में आइसोलेट हुई हुई है लेकिन उसकी सिम्टम्स जो है प्रोग्रेस कर गए हैं, या वो सिम्टम्स के साथ कोप नहीं कर रही है, या उसको ब्रीदिंग का कोई प्रॉब्लम हो रहा है, या उसकी प्रॉब्लम जो 7 दिन से ज्यादा हो गई है, तो फिर ऐसे पेशेंट को इमरजेंसी में हॉस्पिटल वो भी अरेंज करेंगे हॉस्पिटल के लोग, और वहां पर फिर ऐसे जिस पेशेंट को नाइट ओवर नाइट स्टे करने का हो उसमें फिर ये वायरस जो है आइडेंटिफिकेशन के लिए, कंफर्म करने के लिए टेस्ट किया जाता है। ऐसे पेशेंट जो है इसके लिए ज्यादा एहतियाती तदाबीर ये है कि हेल्थ वर्कर को भी प्रिवेंट इन्फेक्शन प्रिवेंट करना है, ठीक है, ऐसे
पेशेंट को डील करने के लिए जो हेल्थ प्रोवाइडर्स होते हैं हर लेवल पे उनको प्रिकॉशंस करनी पड़ती हैं, कैसे उन्होंने घर से आना है, कैसे उसको रिसीव करना है, कहाँ पर उसके लिए आइसोलेटेड कमरा है, फिर कौन सा स्टाफ उसको अटेंड करेगा, फिर उस स्टाफ के लिए एडिक्वेट जो पर्सनल प्रोटेक्टेड इक्विपमेंट है वो अवेलेबल है कि नहीं है, वो उसको वहाँ बने हुए कि नहीं है, फिर उस तो ये सारी और फिर जो थे कि ये मल्टी डिसिप्लिनरी टीम के तहत मैनेज की जाती है, इसमें ऑब्स्टेट्रिशियन की इन्वॉल्वमेंट, इसमें न्यूरोलॉजिस्ट की इन्वॉल्वमेंट, इसमें एनेस्थेटिस्ट की इन्वॉल्वमेंट, इसमें जो चार्ज नर्स है उसकी इन्वॉल्वमेंट, और स्पेशली इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी जो होती है आपके हॉस्पिटल की वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, और फिर जो मेडिकल टीम है जो कि इस वायरस को या इसके सिम्टम्स को या इसके डिजीज को मैनेज करने के लिए अपॉइंट की गई है उनको भी इन्फॉर्म करना जरूरी होता है, तो एक चेन ऑफ प्रिकॉशंस होती है जो कि शुरू से आखिर तक लगती है, और सबका एम होता है कि अपने आप को मजीद प्रोग्रेस होने से बचाया जाए, अपने इर्द गिर्द के लोगों को बचाया जाए, और फिर हेल्थ प्रोवाइडर्स जो है उनको भी इस इन्फेक्शन से बचाया जाए। ओके मैम, थैंक यू सो मच, वेरी मच राइट। मैम शमसा हमायो, मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि जो कोविड के सिम्टम्स हैं बेसिकली, अब जैसे उसमें बोला गया है कि खांसी और फ्लू आपको जो है वो होगा, बुखार होगा, मैम तो उसके सिम्टम्स के बारे में थोड़ी सी आप ब्रीफ करेंगी, क्योंकि ड्राई कफ और फ्लू तो हमारे यहाँ पे बहुत नॉर्मल है, नॉर्मल लोगों को मैंने देखा है कि उनको पूरा पूरा साल भी रहता है, तो हाउ कैन वी डिफ्रेंशिएट बिटवीन द टू, मतलब अगर आप कुछ सिम्टम्स के बारे में बता दें कि हाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम द नॉर्मल कफ, या क्या थोड़ी सी डिटेल अगर आप बता दें शेयर कर लें तो। मैम आपका माइक म्यूट हुआ हुआ है, थैंक यू। जहां तक सिम्टम का भी एक लेटेस्ट जो रिसर्च आई है उसमें ये देखा गया है कि मेजॉरिटी ऑफ वुमेन दे वर एसिम्प्टोमेटिक बट दे वर कोविड पॉजिटिव, तो सिम्टम कोई बहुत ज़रूरी नहीं है, सांप का मेन चीज़ जो है कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग है। हमारी औरतें ज़्यादातर घर में रहती हैं, आपको पता है कि द मेन सोर्स क्या है, मेन सोर्स कोई बाहर से आने वाले, स्पेशली जो औरतों में फैला है वो उनके मेल मेंबर्स जो हैं वो कोई नमाज पढ़ने गया या कोई तबलीगी जमात में गया या कोई बाहर से एक्सपोज होके आया। अभी रिसेंटली बिकॉज मैं ये भी बताना चाहूंगी कि गंगाराम हॉस्पिटल कोविड फॉर द प्रेगनेंसी डेजिग्नेट हुआ है पंजाब में लाहौर में, तो वी आर गेटिंग कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स एंड कोविड सस्पेक्टेड पेशेंट्स, और इसमें से जो अभी तक हमने पेशेंट देखे हैं इन सब के अंदर जो कॉन्टैक्ट था वो इनसे इनके मेल मेंबर्स थे एंड दे सेकेंडरीली गॉट इन्फेक्टेड, तो जब जब उनका कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की गई और उनके टेस्ट कराए गए तो पॉजिटिव थे, हालांकि वो खुद एसिम्प्टोमेटिक थी एक्सेप्ट टू जिनके अंदर थोड़ी बहुत ड्राई कॉफ थी या एक पेशेंट को डायरिया था। अदरवाइज इस वक्त में हमारे अपने वार्ड में 8 पेशेंट्स आर एडमिटेड और उनमें से 2 डिस्चार्ज हो गए हैं, एक हमने सिजेरियन भी किया है, एक हमने स्टेक्टमी भी की है। So, symptoms जो है, they really does not matter. आप अगर प्रेगनेंट हैं तो आपने मैं तो अपने लोगों को यही कहती हूँ कि एवरी पेशेंट अपनी जो मेरी टीम है मैनेज कर रही है सिटिंग इन आउट पेशेंट डिपार्टमेंट और इन इमरजेंसी और डिलीवरिंग अ पेशेंट दैट एवरी पेशेंट इज कोविड पॉजिटिव सिम्टोमेटिक और एसिम्प्टोमेटिक अंटिल अनलेस प्रूव्ड अदरवाइज। तो हमारे तो जितना मेडिकल स्टाफ है वो सारा फुल पीपी या प्रोटेक्शन के साथ एवरी पेशेंट उसको डील कर रहा है, चाहे वो इमरजेंसी में देख रहा है, चाहे वो डिलीवरी कर रहा है, चाहे वो आउटडोर में है, दे आर इन फुल गियर। ये कि सिम्टम्स रियली डज नॉट मैटर, और अगर कोई सिम्टोमेटिक हो जाता है तो सिम्टोमेटिक तो फिर आप देखें ना ड्राई कॉफ या कोई और चीज सडनली अपीयर हो जाती है, पेशेंट ऑल फाइन। आजकल जो सीजन है उसके अंदर मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे मुल्क के अंदर फ्लू के सिम्टम्स नहीं आते, तो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू डिफरेंशिएट कि ये नॉर्मल फ्लू है या ये एबनॉर्मल फ्लू है, और जो आजकल प्रिवेलिंग सिचुएशन है तो टेस्ट, और अगर आपको ये पता आपको कोई सिम्टम आ जाती है तो इमीडिएटली क्वारंटीन जो है वो आपने कर लेना है। अब अभी डॉक्टर साहब ने बात की, डॉक्टर सदाकत ने, कि आप घर में रहें अगर आप बिल्कुल ठीक हैं, वर्ल्ड वाइड तो यही प्रैक्टिस हो रही है, लेकिन हमारे यहाँ जब ये लोग घर में रहते हैं तो दे डोंट ऑब्जर्व आइसोलेशन, और हमारे पास जो खवातीन आई उनकी आप यकीन करेंगे पूरी पूरी फैमिलीज देवर कोविड पॉजिटिव,
one of the doctors, she got infected from one of the male member, uske ghar ki, uski mother-in-law positive thi, uske husband positive tha, aur takriban ghar ke 6-7 members positive thi. So symptoms pe mera khayal hai bahut zyada is waqt you cannot rely on the symptoms only. उसकी बात वहाँ तक ये प्रोटेक्शन की बात है तो प्रोटेक्शन आज अब आप पेशेंट को कहते हैं कि अब शिफ्ट हो रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो पीपल आर सो आप देखिए एक टेरर इस वक्त एक ना एप्रीहेंशन है इस वक्त एक फियर का एलिमेंट है बिल्कुल वो जो हेल्थ प्रोफेशनल्स है उसमें बहुत ज्यादा पीपल दे डोंट टच और हमारे डॉक्टर्स इतने एप्रीहेंसिव हैं आपको पता चला होगा निश्चर में 26 डॉक्टर्स पॉजिटिव हो गए और पूरे मुल्क के अंदर कितने ज्यादा जूनियर डॉक्टर्स एंड ऑल द इवन द सीनियर डॉक्टर्स दे हैव कॉन्टेक्टेड कोविड-19 मैं तो यही कहूंगी कि दिस इज माय प्रैक्टिस एज वेल विदाउट ग्लव्स विदाउट योर मास्क डोंट टच अ पेशेंट कीप डिस्टेंसिंग But this is what I will like to share with my juniors. Aapne kisi patient ko that is you have to protect yourself. No one is going to come and tell you that you need protection. So mere apni team ka to ye from the last 2-3 weeks hum isi pe hain ki every member who is encountering a patient sitting in OPD or in emergency ya wards ke andar gloves हैंड वॉशिंग सैनिटाइजर प्लस मास्क और अगर ये इमरजेंसी में काम कर रही हैं तो फिर गॉगल्स फेस शील्ड प्लस किट एंड शू कवर ये टोटल पीपीई आपका बनाता है और हमारी एडमिनिस्ट्रेशन दे आर वेरी काइंड एंड दे हैव प्रोवाइडेड अस विद K95 मास्क वैसे तो N95 चाहिए लेकिन वर्ल्ड वाइड N95 आपको पता है अवेलेबल नहीं है तो विद K95 एंड अ सर्जिकल मास्क तो ये बेहद जरूरी है और प्रेगनेंसी के अंदर मैंने ये देखा है कि देयर इज नो एक्स्ट्रा कॉम्प्लिकेशन क्योंकि यूजली आप इसके अंदर बहुत ज्यादा हाई ग्रेड फीवर नहीं होता इन द फर्स्ट एंड सेकेंड स्टेज अंटिल अनलेस दैट इट हैज प्रोग्रेस्ड टू द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पहले माइल्ड सिम्टम्स हैं तो बच्चा तभी इफेक्ट होगा जब आपका फीवर ज्यादा होगा एंड फीवर इटसेल्फ इज एन इंडिपेंडेंट रिस्क फैक्टर अदरवाइज अभी तक जो हमारे पास पेशेंट हैं दे आर प्रेग्नेंट जैसे बताया कि हमने सिजेरियन भी किया है एंड मदर एंड चाइल्ड इज ओके दूसरी बात जो हमने अपने पीडियाट्रिक्स टीम के साथ देखी है डॉक्टर शिबिर ने बात की कि बच्चा और माँ को सेपरेट ना करें So what our advisory, we have an advisory team that I have. We discussed and debated this issue. The thing is that when you give mother to the mother, and we have, our practice is that we are saying because the patient is COVID positive, his very minimum people are interacting with him. She has to be in isolation. तो बच्चा तो बार बार किसी ना किसी अटेंडेंट ने पकड़ना है मदर 24 आवर्स बच्चे को लुक आफ्टर नहीं कर सकती सो हमने तो ये एडवाइस किया है कि टिल द पेशेंट इज ओके मदर ब्रेस्ट पंप के साथ मिल्क एक्सट्रैक्ट करती है लेकिन बच्चा जो है वो उसके केयर गिवर्स जो हैं वो उस रूम से बाहर रखें और दे शुड प्रोवाइड केयर टू द न्यू टिल के मदर इज If mother thinks that she can take all the precautions, क्योंकि बच्चे में horizontal transmission हो सकती है कि माँ से बच्चे को लग जाए after birth. अगर माँ और सारे attendants इतने careful हैं कि they are taking all precautions कि किसी भी सूरत बच्चे को transmission ना हो, then that is a separate story. लेकिन in our setup, what we think it's very very difficult task. कि बार बार कोई बंदा फुल पीपी में उस कोविड के पास आए चाहे उसका हस्बैंड भी हो विद फुल प्रोटेक्शन फिर वो बच्चा ले और उसके बाद फिर माँ के पास आए क्योंकि इसमें फ्रीक्वेंट ब्रेस्ट फीडिंग चाहिए आप ये नहीं कर सकते कि सुबह शाम या कुछ सुबह दोपहर शाम या कुछ आवर्स बना सो देयर इज ऑल चांस के
वी कैन गेट इन्फेक्टेड. तो हमारी अभी तक ये है, इट माइट चेंज लेटर ऑन. ओके मैम, थैंक यू सो मच मैम. वी आर जस्ट कमिंग टू गेटिंग क्लोजर टू आवर सेशन एज वेल. बस एक और क्वेश्चन था जो कि हमसे पूछा गया था, तो आई हैव द चांस एंड द ऑडेसिटी कि मैं भी पूछ सकता हूं सिंस आई हैव ऑल द एक्सपर्ट्स इन फ्रंट ऑफ मी. मैम शमीनाज, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, एज यू मेंशन द प्रिवेंटिव मेजर्स अबाउट द लैक्टेटिंग मदर, तो द वुमेन हु आर करंटली इन लैक्टेटिंग, जो कि अभी ब्रेस्ट फीड कर रही हैं अपने बच्चों को, तो मैम इज देयर एनी चांस कि वो ब्रेस्ट मिल्क के थ्रू जो है वो ट्रांसफर हो सकता है इफ दे बीन सस्पेक्टेड एज अ पॉजिटिव फॉर कोविड? देखिए अभी तक जो जितनी भी स्टडीज आई हैं और जितनी भी बहुत थोड़े हैं अभी तक, तो हमारे पास डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि अभी कोविड हमारे पास ज्यादा पॉजिटिव आ रहे हैं, मगर जो अभी तक जितनी लिटरेचर मैंने देखा उसमें ये है कि जो एमनियोटिक फ्लूइड है ब्रेस्ट मिल्क है और जो वजाइनल सिक्रीशंस हैं उसमें कोविड यानी ये वायरस नहीं पाया गया है, ठीक है ना. तो कहते हैं कि ब्रेस्ट मिल्क वायरस नहीं होगा. तो अगर हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन जैसे अभी डॉक्टर शमसा का ज्यादा इसमें क्योंकि पेशेंट ज्यादा डील कर रहे हैं कोविड वाले, तो उनका ज्यादा एक्सपोजर और आइडिया है उनको, तो हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन तो हो सकती है कि मदर से बच्चे को बाद में लग जाए, मगर ब्रेस्ट फीडिंग के नतीजे में ब्रेस्ट मिल्क के नतीजे में ट्रांसफर हो ये बहुत बहुत नामुमकिन है अभी तक की स्टडीज में. यानी ब्रेस्ट मिल्क के अंदर वो सिक्रीट नहीं होता वायरस या नहीं ट्रांसफर होता ब्रेस्ट मिल्क के जरिए. तो जैसे कि डॉक्टर शमशा ने बताया और जैसे कि हम देख रहे हैं कि मदर को आप ये कह सकते हैं कि ब्रेस्ट मिल्क एक्सप्रेस कर दें इफ शी इज टू सिक टू हैंडल द बेबी. जैसे उन्होंने बताया कि 24 घंटा वो नहीं बच्चे की देखभाल कर सकती है, अगर सपोज ये सिचुएशन है और बच्चा बाहर ही जाना है मुस्तकिल माँ के साथ नहीं रहना, तो ब्रेस्ट मिल्क एक्सप्रेस करके तो किसी ऐसे रिश्तेदार को दे दे जो निस्बतन सेहतमंद हो और अपनी तमाम प्रोटेक्शन वैसे ही ले वो, जैसे कि उन्होंने बताया कि जैसे सिम्टम्स होना कोई जरूरी नहीं है. ये बात बिल्कुल सही है कि हम ये ना सोचें कि सिम्टम्स होंगे तो कोई पॉजिटिव होगा. तो जो निस्बतन सेहतमंद रिश्तेदार है नानी है दादी है वो बच्चे को हैंडल कर सकती है और वो माँ का ब्रेस्ट मिल्क जो एक्सप्रेस होता है वो उसको दे सकती है बॉटल के जरिए. तो ये एक पॉसिबल है. एक और जो बहुत अहम बात थी जो मैं जिसकी तवज्जो आपकी तरफ दिलाना चाह रही थी जो मैं बताने रह गई कि सिजेरियन सेक्शन क्या जनरल एनेस्थीसिया में होना चाहिए या स्पाइनल में होना चाहिए. वैसे तो हम 99% का तमाम लोग स्पाइनल में ही सिजेरियन करते हैं, मगर कोई भी सर्जरी जनरल एनेस्थीसिया में, एक तो हमने इलेक्टिव सर्जरी से भी बिल्कुल रोकी हुई है, ठीक है ना. मगर क्या है कि जैसे कल ही मैंने एक सिजेरियन किया और वो पेशेंट जो है वो डॉक्टर है, मगर किसी हाल में नाराजी हुई कि वो स्पाइनल एनेस्थीसिया में अपना सीजर करना है, वो अभी भी एडमिट है इस वक्त, और उन्होंने कहा नहीं मुझे तो जनरल एनेस्थीसिया लेना. अब जनरल एनेस्थीसिया बड़ा रिस्की होता है स्पेशली हमारे एनेस्थेटिस्ट के लिए, अगर क्लोज सर्किट ये एरिसोल जो स्प्रेड होता है ना और क्लोज सर्किट होता है, यानी एक एयर कंडीशनिंग का निजाम भी क्लोज सर्किट होता है, वही एयर कंडीशनिंग की डक्ट दूसरे थिएटर में तीसरे थिएटर में अगले थिएटर में जो था वो क्या क्या कहते हैं लैब खोली हो रही थी, तो लैब खोली जाहिर है जब भी होगी तो वो जनरल सर्जन साफ कर रहे थे वो जनरल एनेस्थीसिया होगा. तो कहने का मकसद ये है कि जब तक इमरजेंसी ना हो जनरल एनेस्थीसिया से इंतहाई ग्रेस करना चाहिए. फिर एक और आखिरी बात ये थी कि मेरी एक और पेशेंट है जो कि खुद डॉक्टर हैं और वो पब्लिक फेसिंग रोल में है, वो ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट में काम करती है और अभी उनका तकरीबन 34 वीक्स यानी 8वां महीना तकरीबन चल रहा है. तो अब वो इस बात में थी कि क्या उनको अस्पताल से छुट्टी ले लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए इस वक्त सिचुएशन में, क्योंकि पेशेंट सारे उनके रिलेटिवली लेस इम्यूनिटी से आते हैं ना ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट में जो कैंसर की ट्रीटमेंट जहाँ होती है. तो मेरा ये कहना है कि जो पब्लिक फेसिंग रोल्स हैं उसमें अगर सपोज के अगर वो औरत खुद प्रेग्नेंट है और पब्लिक फेसिंग रोल में है और हम सिम्टम्स और ना सिम्टम्स पे तो जा ही नहीं रहे ना. हम कहते हैं जैसे डॉक्टर शमशा ने बिल्कुल सही कहा कि अनलेस प्रूव्ड अदरवाइज, हम जैसे हेपेटाइटिस बी और सी का सिलसिला करते थे ना कि भाई हर एक को समझते हैं बी और सी पॉजिटिव है,
अनलेस प्रूव अदरवाइज। इस तरह से हम समझते हैं कि सभी कोविड वाले हैं अनलेस प्रूव अदरवाइज। तो जो जो वर्क करती है पब्लिक फेसिंग रोल में खवातीन, उनका अगर वो सपोज शुरू की प्रेगनेंसी में है और तमाम अपनी एहतियात रख रही है, यानी ग्लव्स पहन रही है, मास्क पहन रही है, क्या पहन रही है, शू कवर भी इस्तेमाल कर रही है और पब्लिक फेसिंग रोल में, तो एक हद तक तो ठीक है। मगर जो रिकमेंडेशन ये है कि अगर वो 28 वीक से बाद है, यानी सातवें महीने के बाद अगर वो पब्लिक फेसिंग रोल में है, तो बेहतर है कि वहां से वो उस पब्लिक फेसिंग रोल से हट जाए, या वो छुट्टी ले लें या वो पब्लिक फेसिंग रोल से हट जाए, यानी डायरेक्ट जहाँ पब्लिक से कम्युनिकेशन है उधर से हट जाए। जैसे हम डॉक्टर्स हैं, हम तो जाहिर है डायरेक्ट पब्लिक के कम्युनिकेशन में ना, तो टेलीमेडिसिन वगैरह कर लें तो अलहदा बात है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी जो कि मुझे ऐड करनी थी इसमें, मोड ऑफ एनेस्थीसिया की, और जो के जो खवातीन जो के जॉब कर रही थी उनके लिए। Thank you so much, ma'am. That was very, very useful information. Ma'am Sadaka Jabi, would like to add anything? मैं ऐड करना चाहूंगी, पहली दो चीजें हैं। आजकल मास्क के बारे में बड़ी कंफ्यूजन है कि मास्क पहनना चाहिए, कौन नहीं पहनना चाहिए, किसको पहनना चाहिए, कौन सा मास्क पहनना चाहिए। इसमें इतनी कंट्रोवर्सीज हैं कि हम लोग भी परेशान हो जाते हैं, हमारे हेल्थ प्रोवाइडर्स भी होते हैं, आम पेशेंट भी होता है। तो इसमें दो तीन बातें बतानी है कि जो रिकमेंड है, असल में मसला हमारा यही, और मैं यही बात इस फॉरम के थ्रू कहना चाहती हूँ कि हमारे जो नॉर्म्स है डिफरेंट है। अब हम जितनी गाइडलाइंस पढ़ते हैं या ये हम बताते हैं, वो हमने बाहर की गाइडलाइंस है, RCOG की है या WHO की है या जो भी गाइडलाइंस है, उनको देख के बता दिया। अब वो अपने अपना उनका जो कंट्री है उसके मुताबिक रिसोर्सेज है, स्टाफ है, लॉजिस्टिक्स है, जो लेवल ऑफ एजुकेशन है, हमारा टोटली डिफरेंट है, हमारी पॉपुलेशन डिफरेंट है, हमारा लोड डिफरेंट है, हमारा जो एजुकेशनल स्टेटस है पेशेंट का वो डिफरेंट है, सोशल कल्चरल जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो डिफरेंट है। तो मेरा ख्याल है ये टाइम है कि हम जितने जो गायनेकोलॉजिस्ट हैं और खासकर जो SOGP का फोरम है, इसमें हम जैसे डॉक्टर शमसा कह रही, हमने बहुत अच्छी बात बताई कि बहुत मुश्किल हो जाता है कि एक बच्चे को आप, मैं ये पढ़ रही थी उसका, तो मैं सोच रही थी वहां तो ये कुछ हो सकता है, यहाँ हमारे यहाँ बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि बच्चे को 10 मिनट बाद हो रहा है अंदर ले जाओ फिर वो बाहर लाओ फिर ये बहुत मुश्किल होता है। कहने में तो आसान होता है लेकिन प्रैक्टिकली जब आप देखें तो बहुत मुश्किल होता है, और खासकर जो पेशेंट का सिजेरियन हुआ हो या ऐसे इंस्ट्रूमेंटल डिलीवरी हुई, वो तो खुद नहीं उठ सकती तो बेचारी बच्चे को। तो हमें बैठ के इंडिविजुअल गाइडलाइंस या SOPs बनाने की जगह कंबाइन SOPs गाइडलाइंस बनाएं, जो कि पूरे पूरे कंट्री में इंप्लीमेंट, हर लेवल पे, इवन प्राइमरी लेवल पे जो इंप्लीमेंट हो, कि हर बंदे को पता हो कि बस ये करना है, उसमें कोई कंफ्यूजन ना हो। मास्क के बारे में ये थोड़ा सा बता दूं कि मास्क के जो हम ये वन लेयर वाले मास्क यूज करें, ये इतना इफेक्टिव नहीं है। मास्क जो रिकमेंडेशन, वही रिकमेंडेशन जो है कि भाई आप जो एसिम्प्टोमेटिक लोग हैं, जैसे इनको कोई सिम्टम्स नहीं है, उनको रूटीन में घर में मास्क पहनने की, प्रेग्नेंट है या नहीं प्रेग्नेंट है, कोई जरूरत नहीं है। मास्क असल में, मास्क का रोल क्या है कि एक तो आप, यानी मास्क वो है कि आपके इन्फेक्शन को दूसरों को स्प्रेड करने से प्रिवेंट करता है। तो अगर पेशेंट को सिम्टम्स है तो वो तो डेफिनेटली मास्क पहनेगी, और वो भी मास्क 3 लेयर्स वाला हो, ये नहीं कि रूटीन वाले मास्क होते, इसका कोई प्रोटेक्टिव रोल नहीं है। और आजकल ये कपड़ों के जो सिले हुए बाजारों में आप मास्क देख रहे हैं, इसका भी कोई जो आया है, अभी 2-3 पेपर्स में पढ़ रही थी तो उसमें उन्होंने कहा कि इसका ज्यादा ही हार्मफुल एज कम्पेयर टू यूजफुल होने। तो वो सर्जिकल मास्क भी यूज करने हैं, वो ऐसे करें कि जो उसको इफेक्टिव हो, मतलब फैशन की बात नहीं है, हमने एक चीज को प्रोटेक्ट करने के लिए। दूसरा ये कि जो मिस यूज हो रहा है ना, ये जो हॉस्पिटल्स में भी बहुत सारे जो हमारे PPE और जो जो N95 वो वाले मास्क जो है वो मिस यूज हो रहे हैं। अब उसमें भी रिकमेंडेशन है कि रूटीन में आप सर्जिकल मास्क यूज करें, लेकिन जो ज्यादा एक्सपोज्ड लोग हैं, जैसे कि जो लोग कोविड पेशेंट का केयर कर रहे हैं या जो लोग ऐसी इमरजेंसी कर रहे हैं, सर्जरीज कर रहे हैं, ICU में है, या मतलब ऐसी जगह पे है जहाँ पर लेस इम्यूनिटी के लोग भी हैं और फिर आप एक्सपोज भी हो। उस खासकर हमारी गायनी के ऑप्स के डॉक्टर्स को ज्यादा एक्सपोज ही रहते हैं, क्योंकि पेशेंट इमरजेंसी में आ रहे हैं, आपने सर्जरी भी करनी है, और अभी आपने डॉक्टर चमसा ने बताया कि रिपोर्ट आई जिसमें एसिम्प्टोमेटिक पेशेंट में भी 13% ऐसे थे जिनमें पॉजिटिव था, तो उसमें हम ये नहीं कह सकते। तो वो
लोग जो है ज्यादा एक्सपोज हैं तो उनको ये ज्यादा प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, क्योंकि आपके रिसोर्सेज लिमिटेड है। आप अपने रिसोर्सेज को एक इम्प्लीमेंट ऐसी जगह करें जहाँ यूजफुल, तो आप हमारा बर्डन जो होगा प्रोक्योरमेंट का वो भी कम होगा और इफेक्टिवली वो यूज भी किए जाएंगे। बस ये मैंने जरूर कहना था क्योंकि मास्क के बारे में आजकल बड़ी कंफ्यूजन चल रही है। मेरा मैसेज तो ये है कि डॉक्टर्स जब आप हॉस्पिटल में एंटर हो गए, यू मस्ट वियर मास्क। हम अपने मरीजों को भी, मैं तो अपने हर मरीज को कहती हूँ, यार कोई ना कोई चीज मुंह के ऊपर पहन के रखो। अगर आप बीमार नहीं है कोई बात नहीं, जो एटलीस्ट अगर आप एयरबोर्न इन्फेक्शन से तो नहीं बच सकते, एक है ड्रॉपलेट, अगर कोई डायरेक्ट आपके ऊपर छींक रहा है या कुछ कर रहा है तो चले कुछ प्रोटेक्शन ना होने से कोई ना कोई चीज प्रोटेक्शन थोड़ी आपको प्रोटेक्ट करेगी, और आपको एक आदत भी पड़ेगी कि अच्छा, एंड यू विल बी केयरफुल कि अच्छा मैंने मास्क पहना हो तो मैं सोशल डिस्टेंसिंग भी करूँ। तो अगर कोई कपड़े का पहन रहा है, कुछ भी पहन रहा है, मेरे ख्याल में दैट शुड बी अप्रिशिएटेड कि चलो उसको कम अज कम एहसास तो है। और सेकेंडली, जब आप हमने एक और चीज आई वुड लाइक टू शेयर विद द पैनलिस्ट, हमने ये किया कि बिकॉज गंगाराम में डिलीवरी का बहुत ज्यादा लोड होता है, तो हमने इस तरह से किया कि बिटवीन पेशेंट एंड जो क्लिनिशियन है उसके दरमियान में एक हमने जैसे स्पाइनल एनेस्थीसिया जब देते हैं और पेशेंट के फेस और सर्जन के दरमियान में एक कर्टन सा आ जाता है, तो हमने वो इंट्रोड्यूस किया कि कर्टन शुड ऑलवेज बी देयर जब नॉर्मल डिलीवरी हो रही है, कोई भी चीज हो रही है। सेकंड चीज, अपने जूनियर्स को एडवाइस करें कि पेशेंट टचिंग शुड बी मिनिमल, कि आप बिला वजह हर मरीज का एग्जामिनेशन करने की जरूरत नहीं। थर्डली, अगर आपने पेशेंट देखना है कोई ऐसी नहीं, क्योंकि हमारे पेशेंट यूजली जैसे डॉक्टर सदाकत कह रही थी, हमारा पेशेंट बिल्कुल फर्क किस्म का पेशेंट है, दे लाइक है जी डॉक्टर उसको आके चेक करें। सो पेशेंट काउंसलिंग इज सो इम्पोर्टेंट। हम उनको बार बार बताते हैं, देखें आपको टच करना जरूरी नहीं है, ये आपके लिए भी नुकसानदेह, क्योंकि हम अस्पताल में काम कर रहे हैं, हमें भी कोविड हो सकता है, ये ना कि हम कोरोना आपको ट्रांसफर कर दें, और ये भी हो सकता है आपको कस्में खाते हैं जी हमें तो बिल्कुल नहीं। हम कहते हैं जी बहुत ही अच्छी बात है, आपको तो नहीं है लेकिन हमें होने के बहुत चांस है, क्योंकि हम हॉस्पिटल सेटिंग में बैठे हुए हैं, और जो हॉस्पिटल में फ्रंट लाइनर्स हैं, जो जैसे डॉक्टर सब कह रही थी, टाइनी ऑप्स इज फ्रंट लाइनर, एंड फ्रंट लाइनर्स को तो देर इज नो एक्सक्यूज। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमारे यूनिट में तो कोई पॉजिटिव नहीं हुआ, और डॉक्टरों के फ्रंट लाइनर्स के सबके रूटीन में टेस्ट भी नहीं हो रहा है, जो कि इंटरनेशनल रिकमेंडेशन है, लेकिन एज वी आर हमारे रिसोर्स कंस्ट्रेंट है और हम कर नहीं सकते, उसका वाहिद हल है प्रिवेंशन, प्रिवेंशन एंड प्रोटेक्शन। अगर आप प्रोटेक्शन करेंगे यू विल बी प्रिवेंट। अगर आप कहेंगे कि नहीं कोई बात नहीं, तो कोरोना ने बता के तो लगना नहीं, कोरोना इज एयरबॉर्न, कोरोना इज ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, तो आप मरीज को जरूर कहें। मैं अपने पेशेंट देखती हूँ, मैं कहती हूँ भाई मास्क लगाए बगैर डोंट कम इन माय ऑफिस। आपने मास्क लगाने, डॉक्टर साहब आपने तो लगाया हुआ, मैं कहती हूँ जी मैंने तो लगाया हुआ है, लेकिन आपका लगाना भी जरूरी है। जब आप औरतों को स्ट्रेस करेंगे तो आगे अपनी, दैट इज बेसिकली द पेशेंट एजुकेशन इज होल फैमिलीज एजुकेशन। फिर वो अपने मर्दों को भी कहती हैं जी मास्क लगा के जाएं, डॉक्टर साहब ने कहा था, और बच्चों को भी कहती हैं भी तुम बिला जरूरत बाहर ना निकलो, बिकॉज जब वो हमें देखती हैं हम इतने ज्यादा डरे हुए हैं, तो देन दे रियलाइज कि अच्छा यार वाकई कोई इशू है, कि डॉक्टर इतना डर रहे हैं तो हमें भी डरना चाहिए। मेरा ख्याल है दिस 2-3 weeks आर रियली क्रूशियल एंड क्रिटिकल। तो और अच्छा, एक और बात, हमने चाइनीज टीम विजिटेड, उन्होंने एक और हमें एडवाइजरी दी थी, दैट एडवाइजरी वाज कि आप अपनी सारी खिड़कियां खोल दें, वेंटिलेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि आप अपने अगर वार्ड्स हैं उसके एग्जॉस्ट फैंस बाहर निकाल सकते हैं बाहर निकाल दें, और अगर एसीज की वो डक्ट्स के थ्रू बाहर आप एग्जॉस्ट निकाल सकते हैं वो निकाल दें, बिकॉज नेगेटिव प्रेशर चीजें बनानी तो हमारे लिए पॉसिबल है। सेम एडवाइजरी दे हैव गिवन टू अस कि घरों में भी आप खिड़कियां खोलें और वेंटिलेशन करें। So this is another thing which I wanted to add. All
All right, ma'am. Thank you so much. This brought to the end of our session. I would personally like to thank all our expert panelists, ma'am Sabine Naz Masood, ma'am Sadaka Javeed, and ma'am Ashamsa Mayu. Thank you so very much again from the bottom of my heart and on the behalf of FarmEvo for pulling out your time and give us that important information and very brief and very detailed information about the current situation, about how this pandemic is doing and what preventive measures should we take in this pandemic generally and also related to pregnancy as well. So thank you so very much, ma'am. This brought to the end of our session, and I would really like to thank you so much. Thank you FarmEvo, and thank you Wahid for conducting this session. Thank you very much. Thank you all panelists. Thank you so much. Thank you very much for conducting this session.